पाइप पूरा गर्म हो चुका है, तो अभी कमोड को लगा के देखते हैं कि कमोड सही से बैठ रहा है कि नहीं। पूरा फिट हो गया टाइट। तो कमोड तो लग चुका है, लेकिन कमोड को लगाने के बाद फ्लश टैंक को लगाना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि फ्लश टैंक को अगर आप नहीं लगाइएगा तो कमोड को लगाना अधूरा हो जाएगा। कमोड जैसा कि इस कमोड के ऊपर अभी सीट कवर लगा हुआ है, कनेक्शन